سادگی بھائی کیا چاہتا ہوں آج جیسے میں نے کہا کہ بہت سے لوگ یہاں موجود ہیں اساتذہ موجود ہیں اور دو شخصیات کو میں مس کر رہا ہوں تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا غالباً غازی صاحب نے ایک تو خواجہ ریاض الدین ادر صاحب جن کی محبتیں مجھے آج تک یاد ہیں اور دوسری ایک میری بہن کی طرح بلکہ بہن سے زیادہ نسیمہ کلثوم صاحبہ آج بھی میں ان کو اپنے اطراف میں دیکھتا ہوں جہاں مشاعرے ہوتے ہیں جہاں محفلیں ہوتی ہیں میرا دل چاہتا ہے کہ میں ان کے قدموں میں بیٹھ جاؤں اور میری طرف دیکھیں اپنا بٹوا کھولیں اور مجھے پان کھلائیں بہرحال بہت سے لوگ ہیں جو ہم میں نہیں ہیں میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اپنی دعاؤں میں ان کو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے میں اب آپ سے زیادہ چاہوں گا اور درخواست کروں گا امین حیدر سے اور امین حیدر کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں کہ اگر مشاعرے کا ذکر آتا ہے تو امین حیدر بالکل لازم و ملزوم ہے اس لیے کہ امین حیدر سے بہتر ناظم میں نے دیکھا نہیں ایک عرصے سے یہ نظامت کر رہے ہیں اور ہر روز میں ان کی نظامت میں ایک نیا نکھار دیکھتا ہوں لطیفے کبھی کبھی ریپیٹ ہو جاتے ہیں لیکن ان کی نظامت ماشاءاللہ بہت اچھی ہوتی ہے خوب تیاری کر کے آتے ہیں میرا یہ حال یہ ہے کہ مجھ سے آج تک وہ تیاری نہیں ہوتی اور میں لکھ نہیں سکتا اور یہ ماشاءاللہ کافی محنت کرتے ہیں جزیات پر محنت کرتے ہیں پلیز گیو ہم اے بگ راؤنڈ آف اپلاؤز ان کے لیے اور ابھی مجاہد میرے لیے اتنا کہہ گئے تو ایک دعائیہ قطع شاعر نے کہا تھا وہ اپنے لیے پڑھ رہا ہوں کہ میں سخن غریب ہوں اے خدا میری شاعری کو وقار دے میں سخن غریب ہوں اے خدا میری شاعری کو وقار دے کہ چراغ میں نے جلا دیا تو اسے ہوا کا حصہ دے حقیقت یہ ہے کہ بڑا ہے درد کا رشتہ یہ دل غریب سہی بڑا ہے درد کا رشتہ یہ دل غریب سہی تمہارے نام پر آئیں گے غم گسار چلے آج جو غم گسار یہاں آئے ہیں جس کے نام پہ آئے ہیں اور آج یہ جو اعلیٰ سماعتیں یہاں پر موجود ہیں یہ حقیقت میں کلیم عاجز صاحب کی بدولت ہے اور ہوتا یہ ہے کہ کوئی شخص ایک شخص اٹھتا ہے اور اس کے بعد ایک تحریک چلتی ہے ایک چینی کہاوت ہے اور وہ یہ ہے کہ جب سفر شروع کیجئے تو اس کے لیے پہلا جو قدم ہوتا ہے دروازے سے باہر اس سے آدھا سفر طے ہو جاتا ہے وہ آدھا سفر آج جس نے طے کیا تھا اس کا نام ہے ایاز علی باقی جو آدھے سفر ہیں وہ پھر یہ دوسری آرگنائزیشنز ہیں جس میں اردو سرکل آف نارتھ امریکہ اور جس میں پاکستان لنک اور ایکسپریس نیوز اور آف کورس اقرا فاؤنڈیشن بغیر اس کے تعاون کے ہم یہ پروگرام یہاں کر نہیں سکتے تھے غازی صاحب کی عنایات ہے کہ یہ ہمیشہ ان کاموں کے لیے ہمیں موقع عنایت فرماتے ہیں اس سے پہلے کہ میں مشاعرے کا آغاز کروں مشاعرے کا اہتمام ہے مشاعرے کی ایک رسم ہے کہ میں سب سے پہلے اپنے صدر محترم یا صدر مشاعرہ کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں محترم نیاز گلبرگی ہمارے درمیان میں موجود ہیں میں ان سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور مسند صدارت پہ تشریف رکھیں ابھی صدر صاحب کی اجازت سے میں مشاعرہ شروع کر سکتا ہوں ابھی ایک غزل حسیب بیگ صاحب نے
तरन्नुम से पढ़ी। अगर कुछ लोगों को उस गज़ल का पस मंज़र मालूम है तो उन्होंने कलीम आजीज साहब की यह गज़ल उन्हीं के तरन्नुम में भी सुनी होगी, बला का तरन्नुम। और इसकी शान नज़ूल कुछ इस तरह से है कि पहले एक शेर अर्ज़ करूँ मैं कि कुछ इस सलीके से उनसे गिला कीजिए हंस दिया कीजिए। ये जब गिला उन्होंने किया है तो उस वक्त की सबसे पावरफुल वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद थी, मोहतरमा इंदिरा गांधी, और उनके सामने उन्होंने ये गज़ल पढ़ी है। और इसमें ज़बान की चाशनी भी देखी है, यकीनन आपने तरन्नुम इंजॉय किया होगा, लेकिन हकीकत यह है कि उसमें ज़बान की जो चाशनी है कि मेरे ही लहू पे गुजर औकात करो हो, मुझसे ही अमीरों की तरह बात करो हो। और देखिए एक शेर जो कितना खूबसूरत है, ज़बान का मज़ा लीजिए इसमें। दिन एक सितम रात करो, दिन एक सितम रात करो हो, वो दोस्त हो दुश्मन को भी तुम मात करो। और फिर आखिरी शेर जो उन्होंने पढ़ा था वो दरअसल हिकायत ज़माना बन चुका है और ऐसी हकीकत बन चुका है कि वो हमेशा हमेशा के लिए याद रहेगा। जब कभी भी कलीम आजीज साहब का नाम आएगा तो ये शेर हमेशा रहेगा कि दामन पे कोई छींट न खंजर पे कोई दाग, दामन पे कोई छींट न खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो। इससे पहले कि मैं मुशायरे का बाकायदगी से आगाज़ करूँ, मैं ये चाहता हूँ कि अयाज़ अली साहब तशरीफ़ लाएँ और चंद कलमात आपके इस्तकबाल के लिए यहाँ पे अर्ज करें आपसे। मैं जनाब अयाज़ अली साहब से दरख्वास्त करूँ। वकीलों हज़रात अस्सलाम वालेकुम। अमीर हैदर ने मुझ पे बल्कि मेरे हिस्से में कुछ ज़्यादा ही डाल दिया जो मेरी हैसियत से ज़्यादा है। मुझे हक साहब ने मुझे कॉल किया कि कलीम आजीज साहब आने वाले, तो मैंने कहा उनके लिए तो यहाँ बहुत सारे उनके आशिक हैं, कोई इशारा हो सकता है? कहेंगे हाँ आप कराइए। तो मैंने इतफाक़ से किसी और सिलसिले अमीन से बात हुई, मैंने कहा कलीम आजीज साहब आने वाले हैं, तो कहेंगे मुशारा हो सकता है? मैंने कहा भाई हो सकता है तो करो। तो इन्होंने पूरा ऑर्गेनाइज़ किया, सब कुछ इन्होंने किया। मैं समझता हूँ कि अगर 100 नंबर्स हैं तो 90 नंबर अमीन हैदर के। और मैं वाकई में मक्का नहीं लगा रहा किसी को, ये फैक्ट है जो कि इन्होंने इतनी कॉलिंग की, इतना सब कुछ किया। उसके बाद मैंने थोड़ा सा इनसे ये वादा कर लिया था कि इंशाल्लाह अगर किसी किस्म की पैसे की ज़रूरत पड़ी तो आप लोगों ने हमारी इतनी मदद की है, रियली मैं अप्रिशिएट करता हूँ। इस वक्त जो मैंने लोगों से दरख्वास्त की थी तो उन्होंने उससे ज़्यादा, मेरी उम्मीद से ज़्यादा आप लोग पूरे उतरे हैं। अल्लाह आपको उसकी जजा देगा। और आमी, और मैं क्योंकि कह रहा था कि पाकिस्तान से या हिंदुस्तान से शायर और दूसरे लोग आते हैं, पता नहीं क्या से क्या लेके चले आते हैं, लेकिन जब हमारे शायर हजरात आते हैं तो उनको कोई $50 की बात करता है, कोई $100 की बात करता है, ये इट्स अ शेम फॉर अस। लेकिन आज आप लोगों ने हमारी मदद की है, आपको अल्लाह इसका जजा देगा। दूसरी बात ये कि आज यहाँ इतने बड़े बड़े काबिल लोग बैठे हैं, कलीम आजीज साहब जैसे शायर बैठे हैं और भी यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े शायर बैठे हैं। और मुझे हमेशा एक क्वेश्चन रहा है शायरों से कि सारी शायरी जो है वो इश्क की शायरी है, महबूबा और महबूब की शायरी है, लेकिन सच बात ये है कि जितना प्यार अपनी औलाद से होता है दुनिया में किसी से नहीं होता। तो जितना इश्क औलाद से होता है किसी से नहीं होता। बच्चा अंधा हो, लंगड़ा हो, काड़ा हो, लूला हो, काला हो, गोरा हो, सफ़ेद हो, जैसा भी रंग का होगा उससे बेइंतहा प्यार होगा और उसकी कोई कंडीशन नहीं होती। महबूबा के लिए कंडीशन होती है हुस्न भी हो, जवानी भी हो और भी कुछ हो। और चलिए बुढ़ापे में भी कोई लड़ा लड़ा रहा होगा, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ दम जो है ना वो डैड। तो मेरा क्वेश्चन शायरों से ये है, मैं हर आदमी का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है, मतलब ये कि हर आदमी एक ही चीज़ को मुख्तलिफ जावियों से देखता है। ये टेबल है, मैं इधर से देख रहा हूँ, उधर से देख रहा हूँ, ये इधर से देख रहा हूँ, हर एक को एक ही चीज़ मुख्तलिफ नज़र आ रही है। मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन किया इतने काबिल लोगों से। बाद में मुझे बता दें, आज नहीं बताएं कोई बात नहीं, कि शायरी जो है औलाद के लिए क्यों नहीं होती इतनी ज़्यादा जितनी इश्क और माशूक के लिए होती है। दूसरा एक सवाल ये है कि एक ज़माने में
चिलमन से चिलमन के पीछे से मारा हुआ करता था, अब वो चिलमन तो पूरी गायब हो गई, कोई चिलमन नजर आ रही है या कोई चिलमन चिलमन नजर नहीं आ रहा। ख्वातीन ही चिलमनों के पीछे हुआ कुछ, ख्वातीन ही चिलमनों के पीछे हुआ करती थी ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ। अब चिलमन अब क्या है, अब तो आप अगर बीच पे जाए तो वहाँ चिलमन लगाने की जरूरत पड़ती है। पाकिस्तान में भी हिंदुस्तान में भी को एजुकेशन हो गया तो वो सारे किस्से तो खत्म हो गए। असल में शायर लोग जो होते हैं बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं, मेरे ख्याल पैगंबरों के बाद इन्हीं का ब्रेन होता है, मेरा अपना अंदाज़ है रियली। मैं सीरियस बात कर रहा हूँ, बड़े डॉक्टर बड़े इंजीनियर देख लें कि इनका ब्रेन जो है सुपर्ब होता है। ये कौम के मसाइल को हल करते हैं। एक ज़माने में बड़ा मसला होता था चिलमन के पीछे वाला, वो सारा हल कर दिया पूरा। अब हमारी कौम का मसला जो है, मैं आप लोगों से अपने दिल की बात करना चाह रहा हूँ, हमारी कौम का मसला ये है कि जितने भी तालीम याफ्ता पढ़े लिखे लोग हैं उनके ऊपर शायरी की जाए, वो सारी करप्शन फैलाते हैं मुल्क में, हर जगह सब कुछ बर्बादी करते हैं, तो इस पे अब शायरी का लोग कदम मोड़ दिया जाए, बजाय इसके कि वो चिलमन विलमन ने ख़त्म कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के टाइम का और जिम्मेदारी का, थैंक यू।